क्या आपके भी फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है? जैसे आपको कोई कॉल करता है या फिर आप कोई सॉन्ग वगैरह सुनते हैं तो आपके फ़ोन में आवाज़ एकदम नहीं आ रहा है, कुछ ऐसा प्रॉब्लम आपको फेस करने को मिल रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर पाएँगे? चलिए इस वीडियो में जानते हैं। तो इस वीडियो में आपको 2 ट्रिक बताने वाला हूँ, दोनों ट्रिक एकदम फॉलो करिएगा। ईज़िली 100% गारंटी देता हूँ कि 2 ट्रिक फॉलो करने के बाद आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेंगे। तो कैसे? चलिए इस वीडियो में जानते हैं। तो पहला ट्रिक आपको क्या करना है, अपना सेटिंग एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। तो पहला ट्रिक आपको क्या करना है, अपना सेटिंग एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। जैसे आप सेटिंग एप्लीकेशन ओपन करेंगे, जस्ट यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जस्ट यहाँ पे आपको दिख जाएगा मीडिया रिंगटोन नोटिफिकेशन अलार्म, तो ये वाला ऑप्शन ऑफ है, तो आपको क्या करना है, इसे ऑन कर लेना है। यहाँ पे पूरा आखिरी कॉर्नर तक आपको ले जाना है। तो इसे ऑन करने के बाद क्या होगा कि आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगा, आवाज़ आने लगे, कॉल करेंगे या फिर आप कोई सॉन्ग भी प्ले करोगे तो ईज़िली आवाज़ आएगा। अगर ये ट्रिक से काम नहीं चल रहा तो आपको दूसरा ट्रिक मैं बता देता हूँ, लेकिन 100% गारंटी है ये ट्रिक भी काम करेगा। तो दूसरा ट्रिक क्या है कि आपको यहाँ पे जस्ट लॉन्ग बटन प्रेस करना है, इस पर पावर बटन पे, उसके बाद आपको रीस्टार्ट वाला ऑप्शन पे प्रेस कर देना है। ऐसे प्रेस करने के बाद क्या होगा, पैटर्न वगैरह अगर मांगेगा तो आपको अपने फ़ोन का पैटर्न दे देना। जैसे यहाँ पे फॉर एग्जांपल अपने फ़ोन का पैटर्न देते हैं, अगर आपने पैटर्न नहीं मांगता है तो आप नहीं दोगे। तो ये देने के बाद जस्ट यहाँ पे देख सकते हैं हमारा फ़ोन यहाँ पे रिस्टार्ट होने लगा है। यहाँ पे रिस्टार्ट होने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ आगे वीडियो में। देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोन हमारा रिस्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे पैटर्न देके अनलॉक कर लेते हैं। अनलॉक करने के बाद क्या होगा, ये दोनों ट्रिक आपको फॉलो करना है। ये दोनों ट्रिक फॉलो करने के बाद 100% गारंटी देते हैं कि आपका जो प्रॉब्लम आपको फेस करने को मिल रहा था वो प्रॉब्लम आपको फेस करने को नहीं मिलेगा। आवाज़ एकदम ईजिली आएगा। आप चाहे सॉन्ग सुनो या फिर आपको कोई कॉल भी करेगा तो आवाज़ 100% आएगा। वॉल्यूम देख सकते हैं 100 भी आपका रहेगा यहाँ पे पूरा। तो उम्मीद है आपको वीडियो समझ आया होगा। अगर हमारे चैनल पर नए तो एक लाइक एंड एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।